हेलो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। आज हम आपको बताने जा रहे हैं चिड़ियों के घोंसलों के बारे में, जिन्हें देख के आप भी दंग रह जाएंगे कि ये घोंसले चिड़ियों ने बनाए हैं या इंसानों ने। बहुत ही सुंदर घोंसले बनाए हैं इन चिड़ियों ने। चलो देखते हैं अभी हम।
दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।